नाश्ता करी नहीं करी? थोड़ा स्पीड चलाओ। शिवलाल को जब से पैसा मिला तब से तो फोन ही नहीं करता वो। उसका आरडी खत्म हुआ ना वो टाइम से वो सोचता रहेगा हमको फोन करेगा ये को बाबा पक्का कुछ न कुछ ले लेंगे। आराम से दीपक। नहीं हम इतना चलाने बोला। गगन कब बोली तेरे को शादी? चल ठीक है कोई बात नहीं। आस्ते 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 देखो बोलो ठीक है वो ठीक है। वो दे फॉल्ट। हाँ ये फॉल्ट मिल गया। उतार दो भाई लोग अभी।